आज आया है हमारे पास Vivo Y21 जैसे ही। हमने इसको चलाया तो फोन की डिस्प्ले ऐसी हो गई जैसे अभी बारिश आने वाली हो। फिर हमने फोन का ऑपरेशन शुरू किया, ग्राफिक्स आईसी बाहर निकाली, रिबोल किया और इसको पेट्रोल से नहलाकर चमका दिया और साथ में कोयल के भी हाथ घुमाकर चपका दिया। बेचारी कोयल भी सोच रही होगी इसमें मेरी क्या गलती है। फिर हमने मदरबोर्ड को उठाकर मोबाइल में फिट कर दिया। ऑन करके देखा तो पता चला इसका ताबीज भर चुका है। अगर आपको भी अपने मोबाइल के ताबीज डोरे बनवाने हैं तो डिस्प्ले पर दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें।